हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? खैरियत? ठीक ठाक। अच्छा जी, मैं अदनान खान एसआरएम एमुनेशन की तरफ से एक दफ़ा फिर एक नई पिस्टल के साथ आपसे मुखातिब हूँ। और आज हम टोरस के पिस्टल TH9C जो कि कॉम्पैक्ट साइज़ में होता है और हल्की वज़न में होता है, उसकी डिटेल और उसका रिव्यू आपके साथ शेयर करेंगे। अच्छा जी, आप जैसा कि बॉक्स चेक कर सकते हैं, वही सिंथेटिक्स बॉक्स में आती है और उस पे सारी डिटेल जो होती है, इसका सीरियल नंबर और मैगज़ीन कैपेसिटी, ये भी सारा इस पे लिखा होता है। हमने यहाँ पे, क्योंकि इसका कलर जो है ब्राउन कलर है, कैमल कलर, यहाँ पे हमने इसकी मुनासबत से इस पे लिख दिया है। और इस पिस्टल में मुख्तलिफ़ किस्म के कलर जो है वो आते हैं, और फ़िलहाल ये हमारे पास ब्लैक और कैमल कलर में अवेलेबल है। अच्छा जी, तो बॉक्स में इसके साथ इसका मैनुअल और क्लीनिंग रॉड और कुछ के साथ इसमें मैगज़ीनें आती है 3 अदद, कुछ के साथ मैगज़ीन 2 अदद आती है। मैगज़ीन अगर 3 अदद हो तो वो होती 12 शॉट की है, मगर अगर 2 अदद मैगज़ीनें हो तो इसमें एक मैगज़ीन जो होती है वो 17 शॉट कैपेसिटी की होती है और एक G3C की तरह 12 शॉट की कैपेसिटी में मैगज़ीन इसकी होती है। इसके साथ मैगज़ीन लोडर भी इसके बॉक्स में आता है। ये मैगज़ीन आप चेक कर सकते हैं, 13 शॉट कैपेसिटी की है मैगज़ीन है। और पिस्टल में आप देख सकते हैं फायरिंग टैग लगा हुआ है, यानी कि ये पिस्टल जो है बिल्कुल सेफ है और लोडेड नहीं है। इसकी अगर वज़न की बात करें तो एम्प्टी पिस्टल का वज़न 700 ग्राम तकरीबन इसका होता है, जो कि बहुत ही मुनासिब है कंसील कैरी के लिए। और बैरल लेंथ इसकी 3.5 इंचज़ की बैरल लेंथ है, जो कि आपको तकरीबन ही 15 से 30 मीटर तक बहुत ही अच्छी एक्यूरेसी देती है। और TH9C की एक खूबी ये भी है कि ये हैमर फायर पिस्टल है। और वैसे तो ब्राज़ील में जितने भी कॉम्पैक्ट पिस्टल आते हैं वो सारे ही स्ट्राइकर फायर पिस्टल होते हैं। अभी आप चेक कर सकते हैं इसका कलर, इसमें मैनुअल सेफ्टी भी आई हुई है और इसका स्लाइड आप चेक कर सकते हैं, मेटालिक स्लाइड है। और फ्रंट सेरेशन इसमें नहीं होती, बैक सेरेशन जो है वो इसमें है। और यहाँ पे इस पे टोरस लिखा होता है, यहाँ पे इसका पिस्टल का नेम और कैलिबर ये चीज़ें होती है। और इस साइड पे और बैरल पे इसका सीरियल नंबर और स्लाइड पे भी इसका सीरियल नंबर जो है वो ग्लाक की तरह का इसके नीचे ट्रिगर गार्ड के साथ ही आता है। इसका ट्रिगर जो है वो पॉलीमर जो होता है, यानी कि मेटल पे पॉलीमर की कोटिंग होती है और ये पॉलीमर का बेसिकली होता नहीं है। और ट्रिगर पुल जो है, अगर ये पिस्टल काक हो तो इसका ट्रिगर पुल तकरीबन ही 4.5 LB तक होता है। और इस पिस्टल में मैनुअल सेफ्टी भी आई हुई है और आप इसको डीकाक भी कर सकते हैं। और ये एक सेमी ऑटोमेटिक डबल एक्शन पिस्टल है। अगर इसका ट्रिगर हैमर अगर इसका काक ना हो तो इसके ट्रिगर पुल जो होता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, जो यानी कि अगर बंदा से गिर जाए या किसी चीज़ के साथ लग भी जाए तो फिर भी इससे फायर नहीं हो। अच्छा जी, और जब ये पिस्टल काक हो जाए तो आप ऊपर की जानिब अगर इसके इस हुक को करेंगे तो ये सेफ हो जाएगा पिस्टल। जब नीचे की जानिब इसको करेंगे या दरमियान में इसको करेंगे, जब आपको ये रेड डॉट नज़र आएगा तो ये फायर के लिए यानी कि रेडी है। और जब नीचे की तरफ आप इसको ज़ोर देंगे तो पिस्टल इसके साथ डीकाक हो जाता है, यानी इसका हैमर भी बैठ जाता है मगर फायर भी नहीं करता। और फिर ऊपर की तरफ आप करके इसको सेफ भी कर सकते हैं। सेफ्टी इसकी एक ही साइड पे होती है। और इसका आप चेक कर सकते हैं, इजेक्टर का बटन जो होता है वो एम्बीडेक्स्टर इसको बोलते हैं, एम्बीडेक्स्ट्रस, यानी कि बोथ साइड, वो दोनों हाथों के शूटर जो हैं वो इसको आसानी से फिर फायर कर सकते हैं, लेफ्ट हैंड शूटर या राइट हैंड शूटर। फिनिशिंग की अगर बात की जाए तो टोरस जो है वो बेहतरीन फिनिशिंग के और मुख्तलिफ कलर के, यानी कि इतने कलर मैंने किसी और पिस्टल या ब्रांड में नहीं देखे जितने कलर में टोरस पिस्टल बनाती है। इसका फ्रेम जो होता है वो आला क्वालिटी का इसका फ्रेम है
सिंथेटिक, और ऊपर की बॉडी जो होती है इसका स्लाइड जो होता है वो मेटालिक स्लाइड है, और बैरल जो होती है वो हार्ड क्रोम इसकी बैरल होती है। इसकी आप साइड्स चेक कर सकते हैं, 3 डॉट साइड्स हैं, और ये साइड्स जो है वो इससे रिमूव हो सकती है, और आप इसमें और किस्म के भी साइड्स जो हैं वो लगा सकते हैं। अच्छा, अगर ग्रिप की इसकी बात की जाए तो छोटी मैगजीन के साथ इसका ग्रिप जो है वो सही नहीं होता, मगर कैरी में फिर आसानी होती है। अगर आप बड़ा ग्रिप इसमें बड़ा मैगजीन जो 17 शॉट कैपेसिटी का होता है वो डाल लें तो इसका ग्रिप बहुत ही ज़्यादा मजबूत और खूबसूरत भी हो जाता है, और हाथ में बहुत सही तरीके से आता है, और शूटिंग भी इससे बहुत अच्छी हो सकेगी। अभी बात करते हैं इस पे कौन कौन सा एमोनिशन चलाना चाहिए और इसकी प्राइस क्या होती है। अच्छा जी, इसमें एक बात तो यह है कि टोरस के पिस्टल अगर बंदा लेना भी चाहे तो बैरल का ख़ास ख्याल रखे कि बैरल अंदर से बिल्कुल साफ़ सुथरी हो, और दूसरी बात जो है, इस पे हर किस्म का एमोनिशन जो होता है वो चलाना मुनासिब नहीं है। यानी कि इस पे या तो यूएसए का एमोनिशन, या फिर सेलियड एंड बेरेट का एमोनिशन, और या फिर टर्किश स्टारलिंग का एमोनिशन। पीओएफ रशियन चाइनीज़ एमोनिशन जो है वो मैं इसके लिए रिकमेंड नहीं करता, क्योंकि कभी कभी, और फिलिपाइन का जो हॉलो पॉइंट एमोनिशन है वो तो बिल्कुल मैं किसी गन के लिए भी रिकमेंड नहीं करता, क्योंकि उसमें फंसने का चांस बहुत ही ज़्यादा होता है। और कुछ लोगों का ख्याल है कि वो एमोनिशन यहाँ पे लोकल ही उसका एफएमजे राउंड का जो गोली होती है उसको काट के हॉलो पॉइंट बनाया गया है। अभी बात करते हैं इसके प्राइस की। तो पहले ये पिस्टल जो था सस्ता था, यानी G3C के बराबर इसकी कीमत थी। 1,20,000, 1,25,000 या उससे 10-15 हज़ार महंगा होता था। मगर क्योंकि ये हैमर फायर पिस्टल है और लोग इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो इस वजह से मार्केट में ये चीज़ जो है आजकल तकरीबन 2,20,000 से 2,30,000 तक की मिल जाती है। और दूसरा इसका डिपेंड जो होता है वो इसके कलर पे भी डिपेंड होता है, यानी कि ब्लैक एंड वाइट कलर थोड़े महंगे होते हैं, 2-3 हज़ार रुपये, और मुख्तलिफ़ किस्म के इसमें कलर जो आते हैं वो फिर थोड़े इससे सस्ते होते हैं। तो कंसील कैरी के लिए अगर बंदा लेना चाहता है तो ये एक मुनासिब कीमत में खूबसूरत गन है, मगर होना ये चाहिए कि इससे आप क्वालिटी एमुनीशन चलाएं। ओके जी, आज की वीडियो में इतना ही। इंशाल्लाह आइंदा फिर एक नए मौजू के साथ आपके साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।